व्हाट्सएप गाइस, सबसे पहले वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि ऑटोमेटिक चिकन फार्म कैसे बनाएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलना। तो ये सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबाना है और आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। देखिए गाइस, इस सब सामान की हमें ज़रूरत पड़ेगी तो आप ले लेना। मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो वो जैसे रखना है, फिर इसके पीछे आपको हॉपर लाना है और उस हॉपर के ऊपर स्लैब लगाना है। फिर आपको चेस्ट के ऊपर क्राउच करके 2 मिनट लगाना है। फिर आपको कोई सा भी ब्लॉक लेकर हॉपर के पीछे लगाना होगा और उसके ऊपर डिस्पेंसर लगाना होगा। फिर आपको क्या करना होगा मैं बताता हूँ। आपको मिरर के ऊपर ऐसे एक ही ब्लॉक लगाना है, इसको तोड़ देंगे, इसको नहीं लगाना आपको। इस साइड पे आपको ऐसे ही करना होगा। फिर आपको क्या करना होगा, ऐसे ट्रैप डोर लगाना है कोई से भी और इसको बंद कर देना है। दूसरी साइड पे आपको ऐसा ही करना होगा, ऐसे लगा बंद कर देना। फिर आपको कहना होगा कि इसमें बता दो। अब आपको ऑब्जर्वर लगाना होगा, ऐसे नहीं है, ऐसे करना होगा। आपको नीचे टिक करके क्राउच करके ऐसे ऑब्जर्वर लगाना होगा। फिर आपको रेडस्टोन लगाना होगा ऑब्जर्वर के नीचे। ऑब्जर्वर का फेस ऊपर आना चाहिए और इसको ऐसे नहीं लगाना, इसको उल्टा लगाना होगा गाइस। और फिर डिस्पेंसर के ऊपर एक ऑफर लगाना होगा और यहाँ लावा बकेट डालनी होगी। ओके गाइस, हमारा चिकन फार्म कंप्लीट हो गया। अब आप सिर्फ नहीं लाना और इसको साइड से कवर करना होगा हमें, और चिकन बाहर आ जाएंगे। आपको सही से कवर करना होगा वरना चिकन बाहर आ जाएंगे। अब आपको इसके ऊपर ट्रैप डोर लगाना होगा जिससे चिकन बाहर ना निकले। ओके गाइस, फाइनली हमारा चिकन फार्म कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसके अंदर चिकन स्पॉन करेंगे। अगर आप सर्वाइवल में खेलते हो तो आपको चिकन अंदर लाने होंगे ब्लॉक डाल के और फिर ट्रैप डोर को बंद करना है। ठीक है, इसमें चिकन स्पॉन कर लूँगा। आपको गाइस सीड चिकन को खिलाना होगा। ओके गाइस, आपको ट्रैप डोर को बंद कर देना जिससे चिकन बाहर ना निकले।
गाइस ये कैसे काम करता है मैं आपको समझा रहा हूँ। चिकन अंडा देंगे, फिर डिस्पेंसर में जाएगा, डिस्पेंसर उसे इसमें ड्रॉप करेगा, ड्रॉप के वो अंडा फूटेगा इसलिए छोटा चिकन इसमें अंदर जाएगा और फिर बड़ा होगा तब हमने कुक चिकन लेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना।